edited by Aqua the Pagan। हेलो, आपका स्वागत है यंगून शहर से। अब देखिए यहाँ का मौसम, सुबह से बारिश हो रही है बहुत ज़ोर ज़ोर से। अब तो कुछ हल्की हुई है, नहीं पूरा अंधेरी दे रखा था, अंधेरा लग रहा था, कहीं रोशनी नहीं थी। अब तो शहर दिखाई दे रहा है। फिर मैंने सोचा आपके लिए वीडियो बना लेती हूँ। ये पूरे शहर है। जो आँखों से दिखाई देता है दूर दूर तक, वो तो कैमरे में नहीं नज़र आ रहा ना। दूसरी तरफ का छोटा है, वहाँ कपड़े वपड़े डालते हैं।